दोस्तों यही गलतियां दीवार में क्रैक करवाती हैं। दोस्तों ये ईंटें ठीक से भिगोई नहीं गईं। सूखी ईंटें मोटार का पानी खींच लेती हैं। बाद में क्रैक और सीपेज देखने को मिलता है। और दूसरी गलती, डिज़ाइन का जॉइंट नहीं मिल रहा। दोस्तों अगर बॉन्ड टूटेगा तो दीवार कमज़ोर होगी। सही तरीका 20 से 30 मिनट ईंटों को भिगोएं, सही मोटार दें, जॉइंट स्ट्रोंगर रखें, सही मोटार दें, 7 दिन तराई करें। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करना ना भूलें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके।